गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आई वेलकम यू इन द ऑनलाइन क्लासेस ऑफ NRPS। हम पढ़ रहे हैं सब्जेक्ट इंग्लिश चैप्टर नंबर 2 साउंड ऑफ वोवल ए। क्या पढ़ रहे हैं हम? साउंड ऑफ वोवल ए। बेटा जब मैंने आपको ये चैप्टर स्टार्ट करवाया था लेक्चर फर्स्ट में, तो मैंने आपको पहले क्या बताया था कि वोवल्स क्या होते हैं ये हमें पता करनी है, यही समझाया था। और मैंने आपको होमवर्क भी दिया था, एक फ्लावर बना के और एक ट्री बनाकर के इसमें वोवल्स लिखिए और इसमें कॉन्सोनेंट्स लिखिए। तो हमारे पूरे अल्फ़ाबेट्स थे 26, उनमें से हमने कितने वोवल्स निकाले थे? 5। और 5 वोवल्स कौन कौन से थे एक बार देख लीजिए फिर। ए, वेरी गुड, आपको तो याद है। ए के बाद में कौन सा था? ई, वेरी गुड, ई। फिर आई, नेक्स्ट कौन सा था? ओ, वेरी गुड, एंड लास्ट यू, वेरी गुड। ये आपने 5 वोवल्स बताए, ए, ई, आई, ओ, यू, वेरी गुड बेटा। ए, ई, आई, ओ, यू, ये हमारे 5 क्या हैं? वोवल्स हैं। क्या हैं? 5 वोवल्स हैं। एंड बाकी जो हमारे लेटर्स बचते हैं, अल्फ़ाबेट के जो लेटर्स बचते हैं वो कहलाएंगे कॉन्सोनेंट, जैसे कि बी, सी, डी, एफ, जी, एच, जे, के, एल, एम, एन, पी, क्यू, आर, एस, टी, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेड। तो वो 21 हुए हमारे कॉन्सोनेंट्स, व्यंजन। स्वर होते हैं जैसे हिंदी में स्वर होते हैं अ, आ, ई, और व्यंजन होते हैं क, ख, ग, घ। वैसे ही ए, ई, आई, ओ, यू, ये 5 क्या है हमारे यहाँ पे? स्वर। और बाकी जो लेटर्स बच रहे हैं वो होंगे व्यंजन। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं साउंड ऑफ वोवेल ए। मैं आपको बता दूं, ए का साउंड में आता है ए। फर्स्ट ए भी आता है, अ भी आता है, कहीं जगह आर भी आता है, ऑल भी आता है। तो स्पेलिंग के अकॉर्डिंग हमारे साउंड चेंज होते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ दिया गया है फोनिक ड्रिल 8। क्या दिया हुआ है? फोनिक ड्रिल 8। देखिए पेज नंबर 5 ओपन कीजिए। आज हम ओनली पेज नंबर 5 की स्पेलिंग्स पढ़ेंगे और उनकी हिंदी देखेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है फोनिक ड्रिल। ड्रिल मीन्स होता है अभ्यास। क्या होता है? अभ्यास। फोनिक मीन्स यहाँ पे साउंड के लिए लिया गया है, ध्वनि के लिए लिया गया है 8। और किसकी ध्वनि आ रही है? 8। हम यहाँ जितनी भी स्पेलिंग्स में 5 या 6 स्पेलिंग्स आपके पास यहाँ लिखूँगी तो वहाँ पे उनके स्पेलिंग्स में क्या आ रहा है? 8 आएगा। क्या आएगा? 8। यानी लास्ट में जब हम उसको बोलेंगे तो उसमें साउंड आएगा 8 का। साउंड मीन्स जब हम स्पीक करते तो हमें लास्ट में सुनाई क्या देगा? 8। जैसे मैं आपको स्पेलिंग बता देती हूँ। आपको स्पेलिंग दी गई है डेट। क्या स्पेलिंग दी गई है? डेट। तो देखिए हम ये अभी जो फोनिक ड्रिल पढ़ रहे हैं, फोनिक ड्रिल, फोनिक ड्रिल 8। किसका साउंड आएगा हमें? 8 का। किसका आएगा? 8 का, ठीक है। लास्ट में क्या आएगा? 8, ATE। तो वो स्पेलिंग्स मैं आपको बता रही हूँ और उसकी मीनिंग भी है, यानी हिंदी अर्थ भी आपको बता रही हूँ। तो देखिए डेट, लास्ट में क्या आ रहा है? 8। डेट। डेट मीन्स क्या होती है? दिनांक। क्या होती है? दिनांक। डेट मीन्स क्या होती है? दिनांक, ठीक है। उसी तरीके से मैं थोड़ा नीचे लिख देती हूँ इसको। डी, मेरे साथ जब भी मैं स्पेलिंग लिखूँ तो मैं आपको बुलवाती हूँ तो आपको मेरे साथ सबसे स्पीक करना है, यानी बोलना है। तो डी बोलिए, ATE, डेट। क्या बोलते हैं इसे? डेट। 8 का साउंड आ रहा है, डेट। डेट। डेट मीन्स होता है दिनांक। दिनांक डालते हैं ना हम, डेट। नेक्स्ट स्पेलिंग है आपके पास गेट। GATE, गेट।
कौन सी स्पेलिंग है? गेट। गेट मीन्स यहाँ है दरवाजा। ओके, गेट। नेक्स्ट है लेट, LATE, लेट। क्या दिखाई दे रहा है? लेट। इट का साउंड आ रहा है इसमें, लेट। लेट मीन्स जैसे हम कहीं जाने में लेट हो जाते हैं टाइम से, तो वो वाला लेट है ये, लेट। ठीक है, लेट, LATE, लेट। नेक्स्ट स्पेलिंग है कैरेट, कैरेट। एट आ रहा है, कैरेट। कैरेट, कैरेट मीन्स एक ढोकला आप मान सकते हो, एक तरीके का एक बर्तन या एक चीज़ मान सकते हो जिसमें आप सामान रखते हो। जैसे कि आपने देखा होगा फ्रूट्स वगैरह होते हैं, या फिर जो आपका मिल्क आता है, दूध आता है, वो एक कैरेट में प्लास्टिक का एक बॉक्स सा बना होता है, उसमें होता है। तो में सामान रखा हुआ है कैरेट, यानी सामान रखने का एक ढोकला या वस्तु। ठीक है। नेक्स्ट आपको स्पेलिंग दी हुई है प्लेट, PLATE, प्लेट, PLATE, प्लेट। इसमें भी लास्ट में क्या आ रहा है? एट, प्लेट। ठीक है, प्लेट। प्लेट मीन्स जब आप खाना खाते हो उसे प्लेट ही कहते हैं, प्लेट। ओके। स्केट, SKAT ही, स्केट। क्या है? स्केट। स्केट मीन्स स्केटिंग, जैसे स्केटिंग व्हील्स होते हैं उस तरीके से स्केट। ओके। फिर है नेक्स्ट वर्ड स्लेट, SLATE, स्लेट। क्या है? स्लेट। स्लेट मीन्स, स्लेट का मतलब जिसमें आप लिखते हो पेंसिल से, आपने देखा होगा चौक या पेंसिल से एक होती है स्लेट, ब्लैक कलर की, आपने यूज़ भी ली होगी पढ़ाई करते टाइम पे, वो है स्लेट। यहाँ है स्टेट, STATE, स्टेट। स्टेट का मीन्स देखिए, स्टेट, स्टेट का मीन एक तो होता है सीधे खड़े होना और एक होता है राज्य। ठीक है, स्टेट। ओके। तो यहाँ अलग अलग मीन निकल रहे हैं, स्पेलिंग से कितने भी अर्थ हो सकते हैं। तो हमने यहाँ पे 8 से स्टार्ट होने वाली स्पेलिंग्स लिखी, डेट, गेट, लेट, कैरेट, प्लेट, स्केट, स्लेट, स्टेट। अब हम लिख रहे हैं M से स्टार्ट होने वाली स्पेलिंग। कौन सी स्पेलिंग? M से स्टार्ट होने वाली। ओके, यहाँ है M। जैसे आपको दी गई है कैम, CAME, कैम। क्या आ रहा है? कैम, AME आ रहा है। फिर है नेम, NAME, नेम। नेम मीन्स नाम, कैम मीन्स आना, नेम। उसी तरीके से स्पेलिंग दी हुई है सेम। सेम मीन्स क्या होता है? देखिए लास्ट में आ रहा है AME, सेम। सेम मीन्स क्या होता है? समान, एक जैसा, सेम। फिर है गेम, GAME, गेम। गेम मीन्स खेल जो हम खेलते हैं, गेम। ओके। फिर है डैम, DAME, डैम। यहाँ पे डैम का मीन है उपाधि। ठीक है, क्या है? उपाधि, डैम। फिर है फार्म, यहाँ FRAME, फार्म। फार्म मीन्स जहाँ पे खेती की जाती है, फार्म। ठीक है। नेक्स्ट स्पेलिंग है आपकी टैम, TAME, टैम। टेम यहाँ नाम से यूज लिया गया है, किसी का नाम बताया गया है। फिर है लैम, लैम भी किसी के नाम के लिए यूज किया गया है, लैम, LAME, लैम। तो जो ये फोनिक ड्रिल, ड्रिल का मीन्स मैंने बताया था अभ्यास, और यहाँ पे
फोनिक का मीन से साउंड या ध्वनि से लिया गया है। पहले हमने लिखी 8 की स्पेलिंग्स, यानी जिसमें साउंड किसका आ रहा था लास्ट में, 8 का, जैसे कि डेट, गेट, लेट, प्लेट, स्केट, स्लेट, स्टेट। ठीक है, लास्ट में क्या आ रहा है, 8 का साउंड आ रहा है। और ये स्पेलिंग है एम, यहाँ पे साउंड आ रहा है एम का लास्ट, जैसे कैम, नेम, सेम, गेम, डेम, फ्रेम। ठीक है, तो यहाँ साउंड किसका आ रहा है, एम का। तो अब आपको क्या करना है, जो मैंने स्पेलिंग्स लिखवाई है ये आपको SW में पहले तो कॉपी में लिखनी है, और जब आप कॉपी में लिखोगे तो इन्हें स्पीक करते हुए यानी बोलते हुए लिखना है और इन्हें याद करना है। क्योंकि जब हम अब ये स्पेलिंग आपको याद हो जाएगी तो हम इनसे रिलेटेड सेंटेंस जो आपकी बुक में दिए गए हैं उन्हें पढ़ेंगे। ठीक है, जब तक आपको ये याद नहीं होगी तो आप सेंटेंस कंप्लीट अच्छे तरीके से नहीं पढ़ पाओगे ना। तो आपको क्या करना है, इन्हें लिखना है और लिखते समय इन्हें याद करना है। ठीक है, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।